दोस्तों ये सीलिंग फैन 3-4 दुकानों से होकर मेरे पास आ गया है। तो फ्रेंड्स इसमें दिक्कत क्या है कि कस्टमर का कहना है कि हमने ये वाइंड भी मान लो करवा लिया है और उसके बाद में मान लो बेरिंग वगैरह है वो हमने डलवा लिए है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा ये आवाज़ करता है। तो इसका आज देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले तो देखिए आप, ये ऐसे हिलाने से भी कितनी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। ठीक है, तो दोस्तों इसको आपके सामने ओपन करेंगे और देखेंगे इसके अंदर मान लो क्या प्रॉब्लम है और इसमें मान लो क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, तो वीडियो के साथ बने रहें। अगर आप भी सीलिंग फैन घर में ख़राब होता है तो आप उसको किस टाइप से मान लो रिपेयर कर सकते हो। भाई जब बैरिंग डाल दिया इसके अंदर तो आवाज़ नहीं आनी चाहिए इसके अंदर। तो क्या प्रॉब्लम है इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताएंगे, तो आप इसे पूरा देखिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम, ये साफ्ट है, इसको ऊपर नीचे दाएं बाएं करके देखते हैं। तो देखिए, ये देखिए कितनी आवाज़ कर रहा है, जो आवाज़ इसको नहीं करनी चाहिए। इसके बाद हम इसको यहाँ से खोल लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों बैरिंग जो है बिल्कुल सच में मान लो नया है और एकदम फ्री है। ये भी नहीं कि मान लो इसके अंदर दोस्तों कुछ टाइट हो। दूसरी बात दोस्तों, ये जो है हमको ये चीज़ जो है रिंग, ये देख के देखना है कहीं इस पे रगड़ तो नहीं खा रहा ये साइड में। तो दोस्तों यहाँ पे लग रहा है कि थोड़ा ये साइड में से देखिए, आपको मैं दिखा दूँ। ये देखिए यहाँ से ये घिसा हुआ पार्ट है हमारा। ठीक है, यहाँ पर आप देख रहे हो तो, और इसके अंदर से भी अगर मैं आपको दिखा दूँ तो ये देखिए पूरा यहाँ पे वो है, लेकिन यहाँ पे ये रगड़ा हुआ है। तो दोस्तों जो काम करते हैं मेरे को ये बताना कि इस रिंग का मान लो क्या काम रहता है फैन के अंदर। ठीक है, कमेंट सेक्शन में बताना। तो दोस्तों अभी जो है हमको क्या करना है, इस पंखे को स्टेबल पकड़ना है जितना हो सके और इसको लेफ्ट राइट करके देखना है। तो यहाँ पे दोस्तों इसके अंदर हमको कोई भी लूजिंग नहीं लग रही है, ये बिल्कुल ओके है, बिल्कुल ओके है, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए आप, इसको मैं घुमाता हूँ तो किसी प्रकार की कोई आवाज़ नहीं है, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है और बिल्कुल ओके है। तो दोस्तों अभी इस पंखे में दिक्कत क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों क्या होता है कि ये जो शाफ्ट होती है हमारी, ये पंखे के अंदर वाले पे जाता है और जिस हिसाब से दोस्तों देखिए आप, बिल्कुल यहाँ से चिकना सतह दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये इसके अंदर से घूमता है। तो इसकी दोस्तों ये वाली जो हिस्सा है ये हमारा बिल्कुल कट चुका है। ठीक है, कटने के कारण इसमें बैरिंग अच्छे से टाइट नहीं हो पाता और हमारा पंखा बार बार में शोर करता रहता है। तो अभी हम इसको इसको बोलते हैं सीट। तो इसको कैसे बनाएंगे वो देखते रहिए। तो यहाँ पे दोस्तों हमको क्या करना है, एक फाइल लेनी है और वाइंडिंग को दोस्तों बचाते हुए हमको इस टाइप से पंखे को कर लेना है और यहाँ पे दोस्तों इससे निशान थोड़ा सा बना देना है। ठीक है, इस टाइप से आप देखोगे तो यहाँ पे निशान बना देने आपने, और ये निशान बहुत ज़्यादा मात्रा में भी नहीं बनाने हैं, नहीं फिर दोस्तों पंखा इस बैरिंग के अंदर नहीं जाएगा बिल्कुल भी। तो दोस्तों इस टाइप से देखिए हमने यहाँ पे निशान बना दिए हैं। अभी दोस्तों इस पंखे को हम फिट करेंगे तो हमारी सीट लूज नहीं रहेगी बिल्कुल भी। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे ये बिल्कुल टाइट है। तो अभी फिर से हमको इसको पैक कर देना है। पैक करने से पहले यहाँ पे दोस्तों इस रिंग को लगाना ज़रूरी है। तो सबसे पहले दोस्तों इस रिंग को इसके अंदर टिका लेना है आपको। ठीक है, अच्छे से। और दोस्तों आपको ये देख लेना कि ये रिंग इसके अंदर लूज ना हो। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों हमको क्या करना है, इसको थोड़ा सा हम ठोक लेंगे इस रिंग को। ये देखिए, ये दोस्तों देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं, ये जो इस चीज़ की जो किनारी है, इस किनारी के बराबर होनी चाहिए, ना ही ऊपर ना ही नीचे। ठीक है, अगर ये रहेगा तो आपका पंखा जो है जल जाएगा, अच्छे से मैग्नेट नहीं बना पाएगा। तो उसके बाद में दोस्तों हम इसको वापस से इसके अंदर लगा देंगे हम।
ये देखिए इस प्रकार से इसका वायर डाल के और इसके दोस्तों छेद से छेद मिला के हमको वापस लगा देना है। ये अभी करने के बाद दोस्तों हमको क्या करना है कि इसको अच्छे से पूरा बिठा देना है। तो दोस्तों इसको हम इस टाइप का एक बूस लेंगे। ये बूस समरसीबल में यूज होता है। तो दोस्तों होता क्या है कि जब हम इसकी आपस में हम चाल मिलाते हैं तो ये टेढ़ा हो सकता है, इसलिए हमको इस टाइप का बूस की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों किसी भी प्रकार की कोई भी आवाज़ नहीं है, आप देख सकते हो, ठीक है। और अभी दोस्तों इसके जो कनेक्शन करने हैं वो किस टाइप से आपको करोगे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। तो आपको कैसे करना है, जो हमारा ये कनेक्टर होता है सबसे पहले आपको ये लगा लेना है। ये लगा के इसको कर लेना अच्छे से टाइट। टाइट करने के बाद में ये ले लिया हमने कैपेसिटर। अब दोस्तों देखिए इसके अंदर 2 रेड तार है और 2 ही हमारी ब्लैक तार है, ठीक है। तो एक रेड और एक ब्लैक को हम आपस में कनेक्ट कर लेंगे इस टाइप से, ठीक है। स्टेटर की जो वायर थी दोस्तों वो 4 वायर आई थी, जिसमें से एक रेड ब्लैक को मैंने कनेक्ट कर दिया है और एक रेड और एक ब्लैक को हमको यहाँ पे कैपेसिटर के साथ में ज्वाइंट कर देना है। ये देखिए ब्लैक को कर दिया और एक रेड वायर को हमको इसके साथ में कनेक्ट कर देना है। अभी दोस्तों हमको इसकी चाल देखनी है, ठीक है। तो अभी इस पोजीशन में जैसे पंखा रखा है तो ये पंखा हमारा इस टाइप ऐसे घूमना चाहिए, स्टेटर हमारा उल्टी साइड में घूमेगा, ठीक है। ऐसे घूमेगा मान लो ये, तो मतलब है टंगने के बाद पंखा ऐसा घूमेगा, ठीक है। और फिर भी आपके मान लो पंखा उल्टा घूम रहा है तो आपको क्या करना है, ये रेड वायर यहाँ लगा देनी है, ये रेड वायर यहाँ लगा देनी है। सिर्फ इतना सा एक्सचेंज करना आपको। जैसे अभी मैं आपको सीरीज के माध्यम से दिखा देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों देखिए ये मेरी शाफ्ट इस साइड में जा रही है, यानी पंखे का उल्टा चक्कर है, ठीक है। तो अभी हमको क्या करना है, हमको सिर्फ ये वायर जो है रेड ये बदलनी है। ये रेड हो जाएगी इसके साथ में और ये रेड हो जाएगी कैपेसिटर वाली के साथ में। अभी हमारा पंखे का चक्कर देखना आप, ये रेड रेड वाली है ना जो इसमें लगेगा, तो हमारा ये स्टेटर ऐसे जा रहा है, मतलब ये पंखा हमारा ऐसे घूमेगा। ये बिल्कुल सही हो चुका है। तो एक बार मैं इसको फिट कनेक्शन इसके सेट कर लेता हूँ, ठीक है। ज़्यादा आपको इसमें कुछ करना नहीं है। अभी दोस्तों ये कनेक्टर में कैसे कनेक्ट होगा ये भी देखने वाली चीज़ है। ये जो हमारा कनेक्टर होता है, तो दोस्तों इस कनेक्टर में आप देख सकते हो एक साइड में 3 छेद है, एक साइड में 2 छेद है। तो 2 छेद में हमारे जो करंट की वायर है वो लगती है। तो हमको क्या करना है, जो हमारा रेड और ब्लैक हमने आपस में मिलाया था वो हमने सबसे ऊपर वाले में यहाँ लगा देना है, ठीक है, या सबसे नीचे वाले में। तो इन दोनों में से आप को लगाना पड़ेगा। ये यहाँ लगा दिया है और अभी इसको हम फिर से टाइट कर देंगे। अब दूसरा रेड है वो हमको सबसे नीचे लगाना है, क्योंकि करंट में तो वही लगेंगे ना। तो अभी सबसे नीचे हमको रेड वाला, दूसरे रेड हमको सबसे नीचे वाले में लगा देना है और जिस वायर का यूज नहीं है, यानी ब्लैक ब्लैक एक अंदर से आई थी कैपेसिटर में, वो हमको बीच वाले में लगा देना है। तो इसको थोड़ा सा लूज कर लेंगे हम। लूज करने के बाद में इसमें बीच वाले में हम ये वायर लगा देंगे और इसको कर देंगे टाइट। तो ये कनेक्शन था। अभी जो आपके फैन बॉक्स में से जो वायर आएगी वो इस साइड में लग जाएगी, ठीक है। तो पंखा हमारा एकदम फ्री हो गया, ये देखिए बिल्कुल एकदम मक्खन जैसा चल रहा है, किसी प्रकार की कोई इसके अंदर आवाज़ नहीं है, ये देखिए, ठीक है। तो इस टाइप से कोई भी पंखा हो दोस्तों आप उसको आसानी से मान लो घर में रिपेयर कर पाते हो। बस उसकी प्रॉब्लम को आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इसको एक बार लगा के उसके बाद चला के दिखा देंगे। तो फ्रेंड देख सकते हो अब बिल्कुल भी इसके अंदर आवाज़ नहीं है और कितने अच्छे से मान लो ये चल रहा है। तो इस टाइप से देखिए छोटी सी एक मिस्टेक होती है जिसको आप अच्छे से रिपेयर करोगे तो फिर अच्छे से वर्क करेगा। और वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताना। थैंक यू।
is the